नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे सर्दी जुकाम की कोई प्रॉब्लम है तो उसमें जैसे कफ डिपॉजिट हो जाता है, उसको निकालना अक्सर मुश्किल हो जाता है। सर्दी जुकाम बुखार ये सब टाइम के साथ खत्म हो जाते हैं, वायरल हैं, लेकिन जो कफ डिपॉजिट हो जाता है अक्सर बच्चों में ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखी जाती है और ये प्रॉब्लम आगे बढ़ती जाती है अगर कफ को प्रॉपरली निकालना आ जाए तो इसके लिए काफ़ी मेडिसिन भी मिलती हैं, लेकिन देसी इलाज काफ़ी अच्छे बताए गए हैं आयुर्वेद में इसके लिए, जो कि किसी टाइप का कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं और कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं देते हैं। तो बच्चों के लिए स्पेशली ये इलाज बहुत फायदेमंद होते हैं। तो दोस्तों ये देख लेते हैं आयुर्वेद में इसके लिए क्या ट्रीटमेंट बताया गया और हमें इसको कैसे करना है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं, हमने करीब 2 कप पानी लिया है और कुछ शहद लिया है और आधा चम्मच इलायची पाउडर है। ये इलायची पाउडर है, पिसी हुई इलायची, और ये शहद है। किसी भी अच्छी कंपनी का शहद ले लें, अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। और ये करीब 2 गिलास के आसपास, 2 कप के आसपास पानी है। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं आगे इसकी क्या प्रिपरेशन है, इसको कैसे करना है। ये हमने पानी को उबलने को रख दिया है। इसको आपने धीमी आंच पे या मीडियम आंच 10 मिनट के आसपास तक उबालना है। तो ये उबलना शुरू हो गया है और इसमें अब इलायची पाउडर डाल देना जब हल्का से गर्म हो जाए। तो अब आप देख सकते हैं ये उबलने लग गया है। तो दोस्तों 10 मिनट के बाद हमने आंच को बंद कर दिया है और ये आप देख सकते हैं करीब क्वांटिटी आधी रह गई है उबल करके, और इसको अपने सेवन करना है। ये आपका काढ़ा बनकर तैयार है। इसमें अभी एक चीज़ और मिलानी बाकी है जो कि शहद है। इसको पहले आप एक गिलास में छान लें, एक छलनी की हेल्प से आप इसको छान लेंगे तो जो इलायची है वो अलग हो जाएगी और सिर्फ आपका काढ़ा जो आपने बनाया है वो गिलास में आ जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ये, अगर आप सर्दी जुकाम कफ से परेशान हैं और इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, कोई नुकसान नहीं है और आप अपने आप घर पे बना सकते हैं। तो ये आप देख लीजिए इतनी क्वांटिटी के आसपास बनी है जो कि आप इजीली इसको पी सकते हैं। इसमें अब आपने शहद डालना है। तो ये दोस्तों 1 चम्मच के आसपास शहद हम ले रहे हैं। 1 टीस्पून आपने लेना है। तो ये 1 टीस्पून हो गया है। इसको अब आप इसमें मिक्स कर दें। और ये शहद की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी क्योंकि गाढ़ी होती है तो इसको आपने मिक्स थोड़ा सा अच्छी तरह से करना है, कहीं ऐसा ना हो कि साइड्स पे लगा रह जाए। और इसको अच्छी तरह से चम्मच से हिलाएं ताकि अच्छी तरह डिसॉल्व हो जाए। तो दोस्तों फाइनली डिसॉल्व होने के बाद अब आपका काढ़ा तैयार है। आप देख सकते हैं बिल्कुल शहद मिक्स हो चुका है। तो इसका आपने सेवन करना है और इसका सेवन करने से आपकी ये प्रॉब्लम्स जरूर सॉल्व हो जानी चाहिए। तो दोस्तों आपने देखा बहुत ही इजी ट्रीटमेंट है, आपको इसको करने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, बहुत इजीली कर सकते हैं आप और ये काफी इफेक्टिव भी है और इसका कोई नुकसान भी नहीं है। तो दोस्तों अभी ट्रीटमेंट जरूर करके देखें। अगर आपके किसी प्रेग्नेंट को कफ की प्रॉब्लम है तो सर्दी जुकाम कफ आदि, तो ये आपको जरूर इसमें राहत मिलनी चाहिए। और दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे, ये ट्रीटमेंट आपको फायदेमंद लगे तो आप ये और के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि और भी लोग इसका लाभ ले सकें। दोस्तों ये ट्रीटमेंट और इसके जैसे बहुत से ट्रीटमेंट्स हमारी वेबसाइट onlyayurved.com पर अवेलेबल हैं। तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके ये ट्रीटमेंट्स देख सकते हैं, इसका लाभ ले सकते हैं। और इसके अलावा भी और बहुत से ट्रीटमेंट्स हैं जो कि आपके फायदे के हो सकते हैं। तो आप हमारी वेबसाइट जरूर विजिट करें और इसका लाभ लें। दोस्तों शीघ्र ही मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।